तो गगन से आग के गोले बरस रहे हैं और धरती से ज्वालाएं उठ रही है नेक्स्ट जो सात समंदर में क्या हो रहा है तो सात समंदर में हिंसा की आग से पानी खोल रहा है चौथो काव्य का शीर्षक का सवादार्थी शब्द तो युग और मैं एनु शीर्षक नो अपने सवादार्थी तो अंदर आपसे कविता और जमान कवि सको आगे अगर से बीजों के निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्य में लिखिए पहले बुद्धि और हाथ किस कार्य के लिए है तो बुद्धि का कार्य संसार के अज्ञान को दूर करके छाई जड़ता मिटाना है हाथों का काम बुद्धि के मार्गदर्शन में पृथ्वी को स्वर्ग की तरह सुंदर बनाने का है हम जो बीजो के ज्ञान और पृथ्वी की कैसी स्थिति हो रही है तो से ज्ञान अपनी गहराई खो रहा है पृथ्वी दुख के समुद्र में डूब रही है अगर जाइए तीजो कि मानव की क्या स्थिति हो गई है तो मानव ईश्वर बनने का प्रयास कर रहा है उसे सारी सृष्टि पर अपना नियंत्रण स्थापित करना था परंतु आज वह छोड़कर अपने ही विनाश में लग गया है अगर जुए तीजो के निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर पांच छह वाक्य में लिखिए जी आपने मोटा प्रश्न पूछा है परीक्षा त्रक्स तो पहले कवि के हृदय में कैसी व्यथा है तो कवि संसार में हो रहे संहार के दृश्यों को देखकर दुखी है ऐसी स्थिति में उस उनकी चिंता करने वाला कोई नहीं है उसकी करुणा कथा को सुनते में सुनने में किसी की दिलचस्पी नहीं है कवि अपनी पीड़ा के घुंड पी लेने में ही पलाई समझता है सारी दुनिया को दुख में डूबकर समुद्र में डूब जाना बेहतर मानता उसे लगता है कि ऐसी स्थिति में उसका कोई भी निशाना सही बैठ नहीं सही बैठने वाला नहीं है इस प्रकार कवि के हृदय में घोर दुख और निराशा छाई हुई है कवीता शे, कवीता आपने शे, तो बीजो જોઈએ કે યુગ ઓર મે કવિતા કા સંદેશ લખે એટલે કે યુગ ઓર મે જે તમારા ચેપ્ટર્સ ની અંદર કવિતા છે એ કવિતા પરથી આપણે શું શીખવા મળ છે તો જોઈએ તો યુગ ઓર મે કવિને સંસારની સ્થિતિ કે સંદર્ભમાં apni સ્થિતિ देखी कवि કહેતે હૈ कि प्रायः मनुष्य अपनी मामूली पीड़ा को भी बड़ी मानने लगता है उसे लगता है कि उसके अस्तित्व का कोई महत्व नहीं है प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवि दुनिया की स्थिति को देखकर मनुष्य को कभी हताश और निराश नहीं होना चाहिए उसे आत्मविश्वास पूर्वक पूर्ण जीने का प्रयत्न करना चाहिए संदर्भ सहित स्पष्टीकरण कीजिए એટલે કે તમને જે કાવ્ય આપેલ છે એ કાવ્ય પરથી આપણે તેનું શું સંદર્ભ એટલે કે એનો પાવર્ત આપણે સ્પષ્ટ કરવાનો છે પેલા માનવ કો ઈશ્વર બનના થા નિકલ સૃષ્ટિ વસમે લાની કામ અધુરા છોડકર રહા આત્મગાત માનવ જ્ઞાની સબ જૂઠી હો ગઈ નિશાન એ તુમ मुझसे छोटे तो क्या તેમાં જોઈએ એનો ઉત્તર તો ઈસ પંક્તિ મે મનુષ્ય ઈસ તરહ apni પ્રગતિ સે રાહ સે પટકર ભટકકર ગુંમરા હો ગયા હે એસી વાત કી ગઈ હે એમાં છે मनुष्य ने विज्ञान के क्षेत्र में अनोखी सिद्धियां प्राप्त कर ली है इसके बल पर वह स्वयं को ईश्वर समझने लगा है ऐसी सिद्धियों वाले देश सारी दुनिया पर अपना अधिकार करके करने के फेर में पड़ रहे हैं उन्होंने ईश्वर बनने की राह छोड़ दी और अपना ही विनाश करने में लग गए कवि कहते हैं कि जब सबने अपनी राह छोड़ दी तो मैं अगर पटक गया तो इसमें मेरा क्या दोष है अब जो, ये जो के जाने कब तक घाव भरेंगे इस घायल मानवता के जाने कब तक सच्चे हो गए सपने सबकी क्षमता के सब दुनिया पर व्यथा पड़ी है मेरी ही क्या बड़ी व्यथा है जो ये, इस पंक्ति में कवि ने दुनिया के भविष्य के प्रति निराशा प्रकट की है कवि कहते हैं संसार में चारों ओर विचार की स्थिति है एक दूसरे प्रभुत्व की में है ऐसी स्थिति में मनुष्य की बराबरी यानी कि समानता के बारे में बातें केवल बातें ही रहेगी जब तक संसार में शांति भाईचारे की भावना नहीं होगी तब तक मनुष्य का वातावरण नहीं बने बिना मानव मानव की समानता का आदर्श कभी व्यवहार में नहीं आ सकेगा कभी कहते हैं कि जब सारी दुनिया गैर बराबरी की पीड़ा से परेशान है तो मैं अपनी पीड़ा को क्यों चिंता करूं हमें जो ये पांचवां विरूद्धार्थी शब्द हस्ती तो तथा नास्ती संस्कृत शब्द से अंगार तथा तो से ओला समुद्र तथा तो से तालाब अगर समानार्थी शब्द देकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए ऐसा है अनगिनत तथा तो से असंख्य और वाक्य प्रयोग तो आज अनगिनत मनुष्य बेकार है बीजो गगन तो तथा आकाश तो गगन में बादल छाए हुए हैं अगर जाइए तीजो दुनिया तथा तो संसार दुनिया बहुत बड़ी है चौथो छपूर्ण तो, तो, तो निखिल विश्व में कई अजय है पांचवे तहस नहस तो आपसे बर्बाद तो दंगे में सारा गांव तहस नहस हो गया अगर, अगर के आपा तथा तो तो से अभिमान सुधीर तो को अपना आपा छोड़ देना चाहिए यानी कि अभिमान छोड़ देना चाहिए ऐसी स्थिति में आप क्या कर सकते हो ये लिखने का है

ચેનલ ને પણ અચૂકથી સબસ્ક્રાઈબ કરીને જવાનું છે મળીશું આપણા આવનાર બીજા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત